हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग इस आशा करता हूँ फ्लूक बढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी ओप्पो का K14X डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी ओप्पो का K14X 5G लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आने कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% है फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक किया जाना चाहिए। पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन की लेके आते रहते। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हैं, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल सकता है कि भाई हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकाला है। किसी भाई का सवाल सकता है स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आता है। ए टू जेड कोई प्रॉब्लम आ रही है स्पीकर रिकॉर्डिंग, आपको उस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा। सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है फिक्स हो जाएगा। चलिए किसी आप मोबाइल की स्क्रीन पर देन आपको आना सबसे पहली बात तो सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सबसे पहले सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट का स्पीकर में आवाज़ कम आ रही है, आ नहीं रही है। गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ओप्पो के डिवाइस में जनरली होता क्या है, अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका डिवाइस है स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का ही वेट करना है, जो कि बोए का बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स होगा। याद रखें, अपडेट में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो नेक्स्ट अपडेट में ही फिक्स होगी। देन उसके ऊपर ही आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग में, एसेबिलिटी एंड कन्वीनियंस। इस पर आपको क्लिक करना है। फिर से आपको एसेबिलिटी का ऑप्शन दिखाई देगा ऊपर ही, उस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर 4 ऑप्शन दिखाई देंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, इंट्रैक्शन। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है, हेयरिंग पे। जैसे आप हेयरिंग पे क्लिक करोगे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग। आपको चेक कर लेना कहीं ये लेफ्ट है राइट है। ये स्पीकर की सेटिंग है, स्पीकर को आप प्रॉपर तरीके से बंद भी कर सकते हो यहाँ से। तो आप चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है। ठीक है, लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीचों बीच में लगा देना, डिफॉल्ट कर देना। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अब किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा है, फिर भी साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। तो आपको क्या करना है, एक बार लेफ्ट या राइट कर देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, अपडेट कर देना, एक बार हिला देना इसे आके, लेफ्ट राइट करने का दोबारा से बीच बीच में लगा देना, साउंड आने लगेगा। देन आपको आ जाना बैक। अब किसी भाई का सवाल था हमारा मोबाइल है पानी में गिर चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है या धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आता है, तो आपको क्या करना है, किसी एक ब्राउजर पे चले जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप इतना सर्च करोगे क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, थोड़ा सा ऊपर करना है, ये आपको बॉक्स दिखाई देगा वाटर सा निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो आपके स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर आपको ऐड वगैरह भी दिखाई दे सकते हैं क्योंकि हम गूगल पर हैं, तो आपको ऐड वगैरह को हटा के और इस पर आपको क्लिक करना है ये बॉक्स पर। चलिए हम एक बार क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड हुआ होगा, पता नहीं मुझे साउंड नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है, आप ऊपर देख सकते हो। बट अगर बाई चांस आपको साउंड नहीं आया हो तो आप इस पर क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होता है, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह पानी सब कुछ निकाल कर फेंक देगा और आपका स्पीकर पूरी से क्लीन एंड साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा।